और इसी के साथ मैं डिपार्टमेंट ऑफ मैनेजमेंट के पवनेश को मंच पर बुलाना चाहता हूँ और ज़ोरदार तालियों के साथ पवनेश का स्वागत किया जाए। तो दोस्तों, यूँ तो ये कवि सम्मेलन है, लेकिन आप जब पवनेश का गायन सुनेंगे तो वास्तव में आप कवि सम्मेलन में आने की जो आपने एक निर्णय लिया वो निर्णय सफल होता हुआ नजर आएगा। और आज एक बहुत ही खूबसूरत गीत के साथ ये आपको आनंदित करेंगे। तो पवनेश, तालियों के साथ स्वागत किया जाए। दोस्तों, स्वतंत्रता दिवस की इस पूर्व संध्या पर इस मंच पर विराजमान शिवराज के कवि समूह के लोग जज्बात कलम को सार्थक बनाने के लिए उतरे हैं। क्यों ना हम इस आने वाले स्वतंत्रता दिवस के उपलक्ष्य में देश के लिए मरने मिटने वाले वीर जवानों को याद करते हुए इसे पूर्ण रूप से सार्थक बनाएं। बहुत अच्छे, ये देखिए दोस्तों, जिस गीत के बारे में मैं जिक्र कर रहा हूँ, इसका लेखन भारत चीन युद्ध के बाद हुआ और उस युद्ध में जवानों की वीरता को बयां किया गया और जिसका गायन लता मंगेशकर जी ने किया। दोस्तों, ये वो गीत है जिसे सुनते हुए एक सभा में हमारे देश के प्रथम प्रधानमंत्री स्वर्गीय जवाहरलाल नेहरू बीच में भीगी आंखों के साथ उठकर चले गए, क्योंकि हिंदी चीनी भाई भाई का नारा देने वाले हमारे देश के प्रथम प्रधानमंत्री उस धोखे को सह ना सके और उस धोखे की कीमत हिमालय पर लड़ते हुए हमारे वीर जवानों ने अपनी जान खोकर चुकाई। दोस्तों, ये गीत है ऐ मेरे वतन के लोगों। तालियों के साथ ऐ मेरे वतन के लोगों, तुम खूब लगा लो नारा, ये शुभ दिन है हम सबका, लहरा लो तिरंगा प्यारा। वाह, बहुत खूब, बहुत खूब। पर मत भूलो सीमा पर वीरों ने है प्राण गवाए, कुछ याद उन्हें भी कर लो, कुछ याद उन्हें भी कर लो, जो लौट के घर ना आए, जो लौट के घर ना आए। बहुत अच्छा। ऐ मेरे वतन के लोगों, जरा आँख में भर लो पानी, जो शहीद हुए हैं उनकी जरा याद करो कुर्बानी। ऐ मेरे वतन के लोगों, जरा आँख में भर लो पानी, जो शहीद हुए हैं उनकी जरा याद करो कुर्बानी। तुम भूल न जाओ उनको, इसलिए सुनो ये कहानी, जो शहीद हुए हैं उनकी जरा याद करो कुर्बानी। जब घायल हुआ हिमालय, खतरे में पड़ी आजादी, जब तक थी सांस लड़े वो, जब तक थी सांस लड़े वो, फिर अपनी लाश बिछा दी, संगीन पे धर कर माथा सो गए अमर बलिदानी, जो शहीद हुए हैं उनकी जरा याद करो कुर्बानी। जब देश में थी दिवाली, वो खेल रहे थे होली,
हम बैठे थे घरों में, जब हम बैठे थे घरों में, वो झेल रहे थे गोली। थे धन्य जवानों अपने, थे धन्य है उनकी जवानी, जो शहीद हुए हैं उनकी जरा याद करो कुर्बानी। कोई सिख कोई जाट मराठा, कोई सिख कोई जाट मराठा, कोई गुरखा कोई मद्रासी, कोई गुरखा कोई मद्रासी, सरहद पर मरने वाला, सरहद पर मरने वाला, हर वीर था भारतवासी। जो खून गिरा पर्वत पर, वो खून था हिंदुस्तानी, जो शहीद हुए हैं उनकी जरा याद करो कुर्बानी। थी खून से लथपथ काया, फिर भी बंदूक उठा के 10-10 को एक ने मारा, फिर गिर गए होश गंवा के। क्या लोग थे वो दीवाने, क्या लोग थे वो अभिमानी, जो शहीद हुए हैं उनकी जरा याद करो कुर्बानी। जय हिंद, जय हिंद की सेना, जय हिंद, जय हिंद की सेना, जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद। दोस्तों, ये वो मर्म है जो भुलाए नहीं भुलाया जा सकता। आज भी हम भाईचारे का नारा देकर उसे निभाते आए हैं, चुप रहते आए हैं। क्या भाईचारे को निभाते हुए हम ऐसे ही अपने वीर जवानों को खोते रहेंगे? आज देश के सामने यही एक सबसे बड़ा सवाल है। दोस्तों, पेड़ पौधे हवा पानी, इनकी कोई सरहद कोई सीमा नहीं होती। इस सरहद को लकीर के रूप में खींचने वाले हम इंसानों ने क्या पाया दोस्तों? हमने इंसान होके, इंसान होके, इंसान होके। दोस्तों, इसी इंसानियत के मर्म को बयां करते हुए कुछ चंद लाइनें गुनगुनाते हुए अपने शब्दों को मैं पूर्ण विराम दूंगा। पंछी नदियां पवन के झोंके, कोई सरहद ना इन रोके, सरहद इंसानों के लिए है। सोचो तुमने और मैंने क्या पाया इंसान होके। पंछी नदियां पवन के झोंके, कोई सरहद ना इन रोके, कोई सरहद ना इन रोके। दोस्तों, जिंदगी वो मौसम है जिसकी बौछारों में भीग कर एक कली मुस्कुराती हुई खिलखिलाती है, लहलहाती है। जिंदगी वो शबनम की बूंद है जो प्रातःकाल मचलती हुई पत्तों पर नाचती हुई फिसलती है। जिंदगी वो महक है जिसकी खुशबू से आत्मविभूत होते लम्हे दिल की तरह धड़कते हैं। जिंदगी वो नगमा है जिसे गुनगुनाते हुए दिल के दर्द को भुलाने की कोशिशें होती हैं। ना जाने खुशनुमा जिंदगी की ऐसी पूर्णिमा को भी ग्रैंड लगना होता है और जिंदगी को उस परम सत्य के आगे रेत के घरों की तरह और ताश के पत्तों की तरह एक दिन बिखर जाना होता है, बिखर जाना होता है, बिखर जाना होता है। जय हिंद, जय भारत, जय हिंद।